بسم الله الرحمن الرحيم من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین, پچھلے ہفتے آپ کے سامنے ایک شکل کا ذکر آیا تھا کہ کس طریقے سے بعض مرتبہ بیچنے والا خریدنے والے کو دھوکہ دیتا ہے اور قیمتوں میں کس طرح سے اضافہ کیا جاتا ہے, اور خریدنے والا دھوکہ کھا کر کے قیمت بڑھا کر کے کوئی سامان خرید لیتا ہے. اسی سلسلے کی سے یعنی جب وہ بات ہم نے پیش کی تھی پچھلے ہفتے, تو جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں ہماری بعض بہنوں کی طرف سے ایک سوال آیا تھا, اور چونکہ رمضان سے پہلے یہ آخری درس ہے اس لیے میں نے کوئی نئی حدیث نہیں آج کے درس کے لیے رکھی ہے. تو اصل میں جو سوال تھا, میں چاہتا ہوں کہ اسی کی روشنی وہ سوال ہی کے جواب کو آج کے درس کا ہی ہم اسی کو ٹاپک بنائیں گے. اصل میں وہ جو سوال تھا وہ ہمارے اس فقہ البیوع میں وہ نہیں آتا ہے, وہ اصل خطبے کا موضوع ہو سکتا ہے, عام درس کا ٹاپک ہو سکتا ہے وہ, لیکن ہم اس میں وہ صرف اصول اور ضابطے بتاتے ہیں, اور جن اصول اور ضابطے کی پابندی نہیں کی گئی تو اس کا خریدنا بیچنا حرام ہوتا ہے, اور کب خریدنا بیچنا جائز ہوتا ہے. وہ جو مسئلہ تھا وہ غش کا مسئلہ تھا, یعنی خیانت, جو آج کی زبان میں آپ کرپشن کہہ لیجیے, کچھ بھی جو ہے جو الفاظ آج کل لوگ استعمال کرتے ہیں آپ کر لے سکتے ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنرل بات یہ کہی ہے, کبھی بھی کسی بھی معاملے میں اگر کوئی آدمی غش کرتا ہے, خیانت کرتا ہے, اگر کوئی بھی چیز ایمانداری کے ساتھ نہیں کرتا ہے, تو شریعت میں یہ خیانت, یہ غش, یہ دھوکہ دینا یہ جائز نہیں ہے, ایک جنرل بات ہے. تو یہ جو خریدنے اور بیچنے کا جو معاملہ ہے, یہ جو فقہ البیوع ہے اس کے اصول میں سے یہ بات بھی ہے جنرل طور پہ کہ اس میں دھوکہ دھڑی نہیں ہونی چاہیے, جیسے کسی بھی چیز میں نہیں ہونی چاہیے, ایک مسلم کی زندگی میں ہی وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اور یہ وہ شکلیں ہوتی ہیں جس چیز کا خریدنا اور بیچنا فی نفس ہی جائز ہوتا ہے, تجارت کی وہ ساری شکلیں شریعت کے لحاظ سے لافل ہیں یعنی پرمیسیبل ہیں, اور اس میں کسی طرح کی کوئی ممانعت نہیں ہے, وہ چیز حرام, جیسے سود ہے تو حرام ہے, حرام چیزوں کا بیچنا خریدنا جائز نہیں, وہ حرام ہے, ایک چیز ہوتی ہے نا اس طرح سے, لیکن وہ بالکل حلال
लेकिन वही हलाल चीज अगर उसमें खयानत हो तो खयानत जिसकी तरफ से भी होगी, धोखाधड़ी हो, धोखा दिया गया हो, तो जिसकी तरफ से भी धोखा दिया गया है वो धोखा देने वाला यकीनन गुनाहगार होता है, उसका गुनाह होगा उसको। लेकिन वो जो खरीद फरोख्त हुई, वो जो डील हुई है ना, उस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो चीज अपनी जगह पर सही होती है। हम ये नहीं कहेंगे कि ये डील सही नहीं हुई इसलिए इसको खत्म किया जाए, कैंसिल किया जाए, वैसा वहां पर मसला नहीं आता है। एक गुंजाइश बाज शक्लों में होती है उसमें कि अगर खरीदने वाले को ये पता चल जाता है कि बेचने वाले ने मेरे साथ खयानत की है, धोखा दिया है, मुझे झूठ बोला है, या कोई भी इस तरह की चीज, तो वो सामान को वापस करना चाहता है, तो उसमें भी कुछ सामान को वापस करने के ताल्लुक से कुछ कंडीशंस है, वो आगे चल करके वो बातें आएंगी, तो मैं उसको भी नहीं यहाँ पेश कर रहा हूँ। असल जो है, जो बात पेश करनी है, असल में ये तो बोयू का हिस्सा है, वो जो वापस करने का मामला, यहाँ वापस करने से उसका कोई ताल्लुक नहीं, जो खरीदना बेचना था हो गया, उसने झूठ बोला था, उसका मामला है, अल्लाह ताला के यहाँ वो पकड़ा जाएगा, या उसकी तिजारत में अल्लाह ताला बरकत नहीं देगा, वो सब जो है चीजें हदीसों में हैं, लेकिन उसमें वापसी का मसला नहीं रहता है। जैसे आप दुकान से कोई सामान खरीदने गए, मैं कुछ मिसालें दे रहा हूं, तो बेचने वाला झूठ बोलता है, सेलर जो है ना झूठ बोलता है, कहता है मैंने 100 ही रुपये में खरीदा, इसे मैं आपको 190 रुपये में कैसे दे दूंगा, 90 रुपीज में कैसे दे दूंगा, मेरी तो अपनी खरीद ही 100 की है। असल में वो झूठ बोलता है, उसके खरीदा होगा मुश्किल से 60 रुपीज में, लेकिन वो झूठ बोलता है, पर उसके झूठ बोलने की वजह से उसने जो है बातचीत की और 100 रुपये में उसे खरीद लिया, 110 में खरीद लिया, जितने भी खरीदा हो, और वो खरीदना बेचना वो मुकम्मल हो गया, वो लेके घर चला गया, खत्म ये मसला। अब वो चीज उसके लिए इस्तेमाल करना जायज है कि उसने खरीदा है, क्योंकि ये डील जो है ना सही है। अलबत्ता झूठ बोलने का गुनाह बेचने वाले को होगा, उसके खरीदने और बेचने की जो ये जो पूरी जो है उस जो पूरा ये मामला हुआ उसका ना, ये जो तिजारत थी उसकी, उससे बरकत अल्लाह ताला छीन लेगा, ये सब चीजें होंगी, लेकिन ये जो खरीदना बेचना हुआ ना, ये सही हुआ, उसके लिए वो पैसा इस्तेमाल करना जायज है, और ये जो सामान खरीद के लेके कर गया है उसके लिए वो सामान इस्तेमाल करना जायज है। तो आज मैं असल जो सवाल आया था ना, उसी की रोशनी में आज के दर्स में इसी को थोड़ा क्लियर करना चाह रहा हूं। हम बहुत सी चीजें जाते हैं मार्केट में खरीदते हैं, अब उसमें खरीदने बेचने में क्या होता है कि बेचने वाला कोशिश ये करता है कि उसके पास जो खराब चीजें हैं, अच्छी भी है खराब भी है, तो वो अच्छे के साथ खराब को भी मिक्स करके निकालने की कोशिश करता है, और सामने वाले को अच्छी चीज दिखाता है लेकिन बेचता है जो उसको, तो उसमें वो अच्छे के साथ कुछ जो है वो अंदर उसके चीजें कुछ रहती हैं उसमें, वो भी मिला करके वो बेच देता है। वो घर लाके पता चलता है कि भाई इसमें कुछ चीजें जो है जो कुछ खराब है वो भी साथ में आई हुई, और खराब को सामने नहीं रखता है, वो उसको छुपा के रखता है, यानी छुपाने से मतलब मेरा यह है कि वो खरीदने वालों के सामने वो चीज नहीं रहती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज से मना फरमाया, कभी भी ये चीज जो है सही नहीं, इसको गिश कहते हैं, गिश ये धोखा देना है, ये खयानत है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मन गश्श फलैसा मिन्ना, जो ये गिश करता है ना, जो करप्ट शख्स है, जो करप्शन है, तो ऐसा शख्स करप्ट जो है ये हम में से नहीं है। बड़ी सख्त बात कही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस जमाने के लिहाज से चीजें कैसे होती थी,
कि जैसे कोई जो है ये है, आप गए सामान खरीदने के लिए, मैं यहाँ के लिहाज से कहूँ कि हमारे सामने गेहूं रखा हुआ है, जौ रखा हुआ है, चावल रखा। अब ये चावल जो हमारे सामने रखा हुआ है, ऊपर से हमने देखा तो बिल्कुल सही है, लेकिन उसके अंदर जो चावल, वो ढेर होता है इस तरह से बना हुआ उसका, तो अंदर जो है उसमें कुछ भीगा हुआ है। कोई भी चीज इस तरह से आप कह लीजिए कि अंदर जो है भीगा हुआ है। अब कोई आदमी उसमें हाथ अंदर तक डालेगा तो ना पता लगेगा कि अंदर क्या है, तो पता लग जाएगा, नहीं खरीदेगा। लेकिन अब वो जमाने में क्या है भाई, ऊपर से देगा, ठीक है हाँ भाई 10 केजी मुझे दे दो। आज के जमाने के लिए 10 केजी दे, 10 केजी दिया तो वो जो नीचे के से उसके सामने से जो वो गीला उसमें है, भीगा हुआ है, वो भी तो भीगे हुए का वजन ज्यादा हो जाता है, ये याद रखिए, सूखे के मुकाबले। तो अब वो उसको अंदर रख करके धोखा दिया, तो क्या ये चीज, तो ये धोखा, ये गिश है। उसने खरीदा और इसे बेच दिया, वो लेके चला गया, अब वो मसला खत्म हो गया, खरीदना बेचना हो गया, कोई बात। लेकिन ये शख्स जिसने बेचा है ना, कयामत के दिन ये पकड़ा जाएगा। दुनिया में भी अल्लाह ताला उसकी तिजारत से बरकत को खत्म करता है, वो भी है उसका एक मसला, और भी चीजें हैं। तो लेकिन ये भी एक चीज है कि अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ये जो गिश उसने किया है, तो कयामत के दिन बड़ी सख्त पकड़ होगी इसके बारे में। इस सिलसिले में शरीयत की तरफ से तीन चीजें की गई है, और ये इंतजाम एक इस्लामी हुकूमत के मातहत, जब जब इस्लामी हुकूमत होती है तो उसके यहाँ इस तरह की अमल जो है इस तरह का किया जाता है। एक तो ये है कि किताब और सुन्नत में ऐसे नुसूस मौजूद हैं, यानी ऐसी बातें जिक्र की गई है कि ऐसे लोगों के साथ कयामत के दिन इनका जो है, इनकी बड़ी सख्त पकड़ होगी। और दूसरी बात यह है कि हुकूमत की तरफ से कुछ ऐसे लोग होने चाहिए जो बाजार में घूमते हुए इस तरह की चीजें देखते रहे कि कहाँ किस तरह से बेचने वाले लोगों को धोखा दे रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं। तो एक ऐसी जो है उसकी तरफ से एक मतलब कुछ लोग मुतय्यन होने चाहिए जो लोगों की खयानत को पकड़ सके। ये दूसरी अहम चीज जो हुकूमत का इंतजाम होगा, और इस तरह के इंतजाम खुलफाए राशिदीन के दौर में, बाद के दौर में इस तरह के हुआ करते थे। इस्लामी जो दौर है हुकूमत है ना, उसमें इस तरह की चीजें होती थी। और तीसरा ये है कि ताजिर को ये तरगीब दी जाए कि सच्चाई के साथ अगर वो तिजारत करता है तो उसका फायदा उसको इस दुनिया में क्या है और आखिरत में क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी क्या फजीलत बयान की है, वो भी चीजें हैं। तो इसके जरिए से उनको एक हौसला मिलता है कि हम जब इन सब चीजों को, खयानतों को छोड़ देंगे तो हमारी अमानतदारी का हमको क्या सिला दुनिया में भी मिलने वाला है और आखिरत में भी। तो बहरहाल ये मैं बात कह रहा था, मैं अब कुछ आपके सामने, ये शरीयत के अंदर ये कतई बात है, इसमें कोई बैग के जायज होने हराम होने का मसला इसमें असल में नहीं आता है, तो ये कोई फिक्ही मसला नहीं होता है। ये तो बस एक ये है कि दर्स में लोगों को समझाने का मसला है कि लोग अमानतदारी के साथ अपनी तिजारत करें। आज के दौर में मैं जब जाता हूँ सामान खरीदने के लिए तो मैं ये बहुत देखता हूँ, इसलिए मैंने कहा कि इसका जो है ना, ये इसकी जगह असल ये दर्स नहीं, बल्कि यहाँ तो आप कुछ सीखने के लिए आए। तो वो जगह जहां पर इस तरह के ताजिर लोग आते हैं, उनका जहन बनाने के लिए, उनको नसीहत के लिए, वो पब्लिक जो दर्स होता है ना, उसमें वो बातें जिक्र की जा सकती है। तो मैंने खुद देखा है, जैसे गोश्त खरीदने जाते हैं, जनरली ऐसा होता है गोश्त खरीदने,
गोश्त बेचने वाला गोश्त कुछ लगा के रखता भी है और कुछ उसके सामने भी रहता है, उसमें कुछ गोश्त जो है फ्रेश भी रहता है और कुछ पहले का भी रहता है। अब वो क्या करता है, वो काटता है यहाँ से वहां से जो है, और उसमें कुछ ना कुछ जो पहले के का होता है ना वो भी निकालना ही रहता है उसे, वो भी कुछ ना कुछ दाखिल करके उसमें तौल ही देता है। इसी तरह से हड्डी का मामला उसका कभी होता है। अब करते हैं ये आम तरीके से करते हैं, यहाँ तक हमारे यहाँ तो यहाँ तक मशहूर है कि जो ये गोश्त बेचने वाले लोग हैं इनके अगर बाप भी अगर आएंगे गोश्त लेने के लिए तो उसको भी इस तरह से जरूर करेंगे। उनका एक मिजाज, वो एक बहुत कॉमन चीज हो गई है, लोग ऐसे ही जाते हैं खरीदते हैं और वो ऐसे ही बेचते हैं। तो बहरहाल जब खरीद लिया है बेच दिया है उसने तो वो तो अपनी जगह पर, अब वो ले जाएंगे पकाएंगे खाएंगे वो हलाल। फिक्ही लिहाज से इसके ऊपर यानी ये बाय जायज नहीं, ऐसा कोई लेबल नहीं लगता है, लेकिन ये जरूर है कि वो जो खयानत किया है उसने, बेचने वाले ने जो विश किया है, जो धोखा दिया है कि वो गोश्त जो बासी था महक रहा था उसको भी बीच में मिला करके जो है दे दिया। कभी ऐसा होता है कि पकड़ भी में ही नहीं आता, मशीन से कीमा करते हैं तो उसमें जो है वो बाज लोग मशीन को नीचे रखते हैं कीमा करने वाला, वो नजर भी नहीं आएगा, वो नीचे कीमा कर रहा है तो वहां उसके कुछ चीजें रहती है ना तो वो भी साथ में मिला करके वो कर देता है। अब उसमें बाद में कहाँ उसमें ढूंढने जाएंगे कहाँ निकालने जाएंगे, तो ये गिश है, ये कहने का मतलब ये गिश है और इसको मना किया गया है शरीयत में। एक मुसलमान इस तरह की चीज नहीं कर सकता, ईमान रखने वाला इस तरह की चीज नहीं कर सकता। ऐसे ही फ्रूट्स वगैरह जो जाएं खरीदने के लिए तो उसमें भी इस तरह का होता है कि बेचने वाला सामने जो लगाता है, जो खरीदने वाला जब आकर के खड़ा होता है ना उसके ठेले पर जो लगाया हुआ रहता है, तो जो खरीदने वाले की तरफ जो लगा रहता है ना बिल्कुल अच्छा सा नजर आता है, और जो बेचने वाले के सामने ऐसा होता है कुछ उसमें जो खराब होते हैं ना वो अपनी तरफ रखता है। अच्छा तो देखने में लगा कि भाई बिल्कुल सब सही है, हाँ ठीक है साहब 1 केजी दे दीजिए, उसके सामने जो खराब थे ना, कभी तो ऐसा होता है कि हम जैसे लोगों को देख करके वो पूरे खराब ही तोड़ देते हैं, ये नहीं कि एकाध खराब उसमें डाल दिया साथ में अच्छे के साथ कुछ एकाध खराब भी डाल दिया, वैसा भी नहीं। तो वैसा जो है ऐसा भी कर, एक बार तो मेरे साथ ये हुआ इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि उसके बाद जब मैंने जो देखा था तो बिल्कुल सही है, कोई इसमें चुनने का मसला भी नहीं था, इसलिए हमने कहा भाई 1 केजी दे दो। उसके बाद वहीं पर जब मैंने निकाल करके देखा तो दावी से जो है दाग है ये, मैंने कहा यार अजीब बात है ये, तो अंदाजा हुआ कि इसके सामने जो है उसमें वो उस तरह का रखा हो, तो मैंने उसे वापस कर दिया वहीं पर, वो कोई मसला ही नहीं होता है तो फौरी तौर पर वापस भी कर सकते, जब तक आप वहां से लेके नहीं चले आते ये मसला नहीं आता। अब इसकी एक शक्ल है जिसमें वो गुनहगार नहीं होता है बेचने वाला, वो भी आपको बता रहा हूं, एक शक्ल है उसकी कि वो गुनहगार नहीं होता है अगरचे कि मिला दिया है उसको। उसके ठेले पर मिक्स है यानी अच्छा भी है उसमें कुछ खराब भी है, और उसने उसका रेट कम लगाया, उसे लिहाज से रेट लगा दिया है कि इतने में है, और रेट कम लगाने की वजह यह है कि उसमें कुछ खराब भी है, सब अच्छा नहीं। अब कोई आदमी जाता है तो चुन करके लेना चाहता है तो कहता नहीं चुन कर नहीं मिलेगा, यानी वो खुद जो है उठाएगा और रखेगा तो नहीं, हम एक तरफ से तोलेंगे और मिलेगा इस रेट पर इसी के साथ मिलेगा, ठीक है। उसने कोई धोखा नहीं दिया, बास बर्तन लोग समझते ना कि मिलाना ही जो है ये
मतलब हो गया गिश हो गया, नहीं, उसमें कुछ अच्छा भी है खराब भी है। बस क्या है, लोगों को नजर आना है, खराब भी है वो नजर आना चाहिए, नजर नहीं आ रहा है खराब, वो अच्छा समझ रहे हैं, तभी वो गिश केस में आता है। अगर अच्छा और खराब दोनों उसमें है और खरीदने वाले को पता है कि इसमें कुछ खराब भी निकलेगा, ठीक है, बेच दिया उसने, खरीद लिया, तो इसका रेट आम तरीके से कम होता है। खरीदने वाले को भी पता है कि जो चीज़ है ना, ये बिल्कुल फ्रेश नहीं है, इसमें कुछ जो है कुछ खराब भी इसमें मिला होगा, तो वो भी उसी लिहाज से खरीदता भी है। खरीदना बेचना जायज है, और यहां बेचने वाले को कोई गुनाह भी नहीं। असल ये क्लियर है, इसको कहते हैं ना कि सच्चाई के साथ बेच रहा है, बोल के बेच रहा है कि इसमें है ये चीज और ये ऐसा है, और इसी वजह से रेट भी कम है, तो रेट कम होने की वजह वही है, कोई हर्ज नहीं, कोई मसला नहीं इसके अंदर। तो यहाँ कोई ये ना कहे कि नहीं भाई ये जो है अच्छे को खराब के साथ मिला के बेच रहा है, असलन ये गिश है, नहीं, अगर वो छुपा करके करता है ना तो गिश, वो बता के बेचता है कि भाई ये चीज है और इसमें ये खराबी है, ये ऐसा है, इसमें अच्छा भी है कुछ खराब भी है, कुछ खराब भी निकलेगा, और इसी वजह से रेट कम रखा है, कोई मसला नहीं, जायज है, खरीदने वाला उसी के साथ खरीद रहा है। तो ये चीज थोड़ी सी इसको क्लियर करना था, तो मैंने आपके सामने वो क्लियर किया। इसी से जुड़ा हुआ एक मसला जो सवाल में अकल आया था, नाप तौल में कमी करने का मसला है। ये नाप तौल में कमी करना ना, ये भी खयानत से ताल्लुक, धोखा दिया, जो आज के दौर में तो नहीं होता आम तरीके से, क्योंकि डिजिटल किस्म की जो अभी चीजें आ गई है और उसमें वो उतनी गुंजाइश नहीं होती है, लोग ऐसा करते भी नहीं, और अक्सर चीजें पैक करके रहती हैं, तो इसमें बेचने वाले जो ये दुकानदार होते हैं, इनका इनके हाथ में कुछ रहता भी नहीं, वो कंपनी की तरफ से ही वो पैक चीजें रहती हैं, उसके ऊपर जो लिखा रहता है, तो अगर कुछ किया होगा तो कंपनी ने किया होगा, इसका आप उसमें कोई दखल नहीं रहता। तो ये बहुत कम हो गया है अभी, ये नाप तौल में कमी करने का मसला आज के दौर में बहुत कम है, जबकि कुरान में भी इसका जिक्र है, हदीसों में भी इसका जिक्र है, ऐसे लोगों के लिए बड़ी सख्त वाइद है जो नाप तौल में कमी करते हैं। लेकिन आजकल नाप तौल में कमी करने के बजाय उसकी दूसरी शक्लें आ गई, यानी वजन में कमी नहीं करेंगे अब, चीजें नापने का तो ज्यादा रह नहीं गया, वही जो चीज रही गई है वो क्या है कि वजन का ही रहता है, जो चीजें लोग बेचते हैं ज्यादातर वही रहता है, और जो है या तो लीटर में बेचते हैं, जैसे तेल वगैरह जो होता है तो लीटर का हिसाब होता है। तो अब ये जो चीज हो गई है ना, इसमें वो चीज अब नहीं रहती, लेकिन धोखा देने का जो मामला है, धोखा देने का मामला आज भी पाया जाता है, अगर खरीदने वाला होशियारी ना दिखाए तो धोखा दिया जा सकता है। धोखा देने की बड़ी शक्ल है आज के दौर में, धोखा देने की शक्लें जो पैक होती है चीजें उसमें भी रहता है, मिलावट के नाम पर चीजें बहुत सारी है, लोगों की सेहत से खिलवाड़ होता है, वो सारी चीजें मेरे भाइयों, यानी उसकी वजह से वो चीज बेचना खरीदना वो हराम नहीं होता है, वो आप जो जाते हैं किसी भी, चाहे जो है जो क्या कहते हैं आज के दौर में उसको, आप जो है हम अरबी वाले बकाला कह लेते हैं, बड़े बड़े जो ये रहते हैं ये सुपरमार्केट वगैरह आज के जमाने में, वहां सामान रखा रहता है पैक जो है, उसको आप लेते हैं लेके चले आते, लेकिन उसमें मिलावट होती है, चीजें कंपनी की होती है, पैक होती है और उसमें मिलावट होती है, वो चीजें पाई जाती। अब ये जो मसला है ना, ये इस बेचने वाले का इसमें कुछ नहीं है, वो सीधे से कंपनी से उसका ताल, और वो हुकूमत की जिम्मेदारी में वो चीज आती है कि वो हुकूमत जो इस तरह की कंपनियों को लाइसेंस देती है,
तो वो उसके जो है लोग जाते हैं चेक करते हैं, जरूरी होता है कि वो जाके चेक करें उसको, और जा करके चेक करके अगर कहीं ऐसा पाया गया तो सख्त उसके लिए कानून, हर मुल्क में है भी, लेकिन जहां रिश्वतें चलती हैं वहां बड़ी आसानी से लोग करते भी रहते हैं और चलता रहता है। वो सब खयानत है, गिश है, धोखा है, लोगों की सेहत से खिलवाड़ है, पकड़ बड़ी सख्त होगी उसकी। लेकिन जो मार्केट में वो चीज चल रही है, कोई बेच रहा है, आप खरीद रहे हैं, आप बेच रहे हैं, कोई खरीद रहा है, तो ये जो है अपनी जगह पर सब सही है, यानी ये खरीदना बेचना, तो खरीदने बेचने में कोई मसला इसमें नहीं आता है, क्योंकि वो उसके अपने हाथ में नहीं, उसने कुछ नहीं किया उसके अंदर, अगर कुछ भी होगा तो कंपनी की तरफ से होगा। कभी कभी इनकी तरफ से भी उसमें जहां पैकेट को खोलने की गुंजाइश होती है वहां इस तरह के मसाइल होते हैं। मैं आपको, मुझे, मेरे साथ जो हुआ है उसकी जो है दो मिसालें पेश करता हूं। एक बार तो बच्चे के लिए साइकिल, तो साइकिल जो है देखने में नई साइकिल जो है वो खरीदा, लेकर आने के बाद बार बार उसकी हवा निकलती थी, यानी बड़ी बहुत जल्दी हवा भरवाना पड़ता था। तो जब उसको चेक करवाए कि जल्दी हवा क्यों निकल जाती है, तो मालूम हुआ कि जो ट्यूब है अंदर वो पुराना है। अब ये सवाल यही है कि वो तो नया रहना चाहिए था। इस तरह की चीजें ये खुद जो है करते हैं कभी कभी, कंपनी की तरफ से नहीं, ये दुकान वाले कर देते हैं फिट करने के टाइम। बल्कि टू जो है वो टू व्हीलर जो है वो ये स्कूटर में भी एक मरतबा ऐसा हुआ, बार बार जो है हवा हवा कम रहती थी, हवा कम रहती थी, बिल्कुल नया जो है खरीदते, शोरूम से खरीदा हुआ बता रहा हूँ, और बाद में मालूम हुआ कि वो ट्यूब जो है बदलना पड़ा उसे। तो ये जो चीजें होती है ना, ये है सब विश है, ये ख्याल। और ये जो उस जमाने में चीज थी कि जो है ऊपर जो है बिल्कुल सूखा हुआ है, नीचे जो है वो थोड़ा गीला है, और उसको नीचे रखा है, सूखे वाले को ऊपर रखा है, तो खरीदने वाले को धोखा जो दिया जाता था, तो धोखा देने की शक्लें अब बदल गई है, अब जो है बहुत ज्यादा हो गई है शक्ल धोखा देने की। इलेक्ट्रॉनिक सामान जो आप खरीदते हैं उसमें इतने धोखे होते, आज लोगों का एक बड़ा मसला है, कंपनियों के लोगों का, किसी कंपनी का, मशहूर कंपनी जिसके नाम पर रेट ज्यादा होता है, उसका अपना लोगो होता है, वो लोगो लगा करके अपनी जो है बनाई हुई चीजें लोग उसी कंपनी के नाम पर, ब्रांडेड के नाम पर बेचते। जाहिर सी बात है कि ये धोखा है। अब किसी ने खरीदा है, वो मार्केट में वो चीज बिक रही थी, खरीद लिया तो उसको इस्तेमाल कर सकता है, वो खरीद लिया है, धोखा उसके साथ हुआ है, तो वो खरीदना बेचना हो गया है, वो तो इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन जो करने वाला है ऐसा, कयामत के दिन उसकी बड़ी सख्त पकड़ होगी। अगर दुनिया में वो बच भी जाए, इस्लामी हुकूमत होती तो नहीं बचता था वो, लेकिन अगर यहाँ रिश्वतें दे के वो बच भी जाए, तो जो कयामत के दिन अल्लाह ताला के दरबार में जो दिलों की बातों को भी जानता है ना, वहां वो नहीं बचने वाला है। बड़ी बड़ा ताज्जुब होता है। इसी से जुड़ी हुई कुछ चीजें हैं, मैं आज थोड़ा ये दर्स थोड़ा आम किस्म का रख दिया है मैंने, क्योंकि एक मैं हदीस पेश करूं और वो मुकम्मल ना हो जाए तो फिर रमजान के बाद फिर दोबारा उसको करना पड़ेगा, इसीलिए मैं ये बातें पेश कर रहा हूं। आज के जमाने की कुछ ऐसी चीजें हैं जो गिश में आती है, धोखा देने में आती है, और अच्छे अच्छे मौलवी लोग भी, आलिम लोग भी सब कर रहे हैं। क्या है चीजें आपको बता रहा हूं, ये खरीदने बेचने वाली चीजें ही। बाज जगहों पर देखा कि बुक बुक के भी क्या होता है,
कि रेट जो असल उसका पब्लिशर होता है ना, उसकी तरफ से रेट उसमें छपा हुआ रहता है, प्रिंट रहता है। अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं, लेकिन प्रिंट है मान कि ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम प्राइस जो है उसकी वो इतनी हो सकती है। जब भी पब्लिशर की तरफ से ऐसा कुछ है तो याद रख लीजिएगा कि जो ये डीलर होते हैं उसके, या रिटेलर जो होते हैं जो बेचते हैं, इनको यानी किताबों वगैरह में आम तरीके से जो इनको प्रॉफिट रहता है ना, वो 100% से भी ज्यादा रहता है। बाज हो सकता है कि बाज में कुछ कम हो, मतलब जनरली ये ऐसा रहता है, जो चीजें कम बिकती हैं उसका प्रॉफिट बहुत ज्यादा होता है, जो चीजें रोजमर्रा की होती है हमेशा इस्तेमाल की होती है उसके प्रॉफिट पे कम रखा, उसका प्रॉफिट कम होता है। जो ये प्राइस रखे जाते हैं ना, उसी लिहाज से रखे जाते हैं, क्योंकि जो अब आदमी किताब बेच रहा है तो रोजाना तो बहुत ज्यादा किताब नहीं बिक रही है, तो उसकी दुकान का भी किराया, सारी चीजें उसका भी तो निकलना है ना, तो उसमें प्रॉफिट बहुत रखा जाता है उसमें। यानी अगर 200 रुपये की बुक है ना, तो मुश्किल से उस जो है रिटेलर को 80 रुपये में, 70 रुपये में, 90 रुपये में इसी तरह से मिली होगी। इसके बावजूद भी हमने सुना कि बाज जो है बेचने वाले उस पर अपना स्टिकर लगाते हैं, और स्टिकर पर रेट जो किताब पर प्रिंट जो रेट है उससे ज्यादा, और सुना कि बाज उलमा ने उसको कहा कि जायज है, वो तो जितना चाहे नफा ले सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। यही कम इल्मी हो, इसी को कहते हैं ना कि फिक्र नहीं है, यही फिक्र का मसला आता है, वो हराम है, याद रखिए, ये गिश है, धोखा देना, और ये हराम। जी हाँ, जिस चीज की कीमत मुतय्यन नहीं है ना, उसको आप जितने में चाहें आप बेच सकते हैं, ये आपका मामला है, ठीक है, कोई बात नहीं। उसको आप कहीं और ला करके पेश करें जिसकी कीमत मुतय्यन कर दी गई, जिसमें ये कह दिया गया है कि इसकी मैक्सिमम प्राइस इससे जो है वो इससे ज्यादा नहीं हो सकती, उसको उससे ज्यादा में बेचना जायज नहीं। इसको नोट कर लीजिएगा अच्छी तरह से। यानी जब ये जो डीलर है उसका, कह लीजिए जो दुकानदार है, जिसने जहां पब्लिशर से खरीद रखा है, गोया कि उसने इस कंडीशन के साथ खरीदा है ना कि इसको हम इससे ज्यादा की नहीं बेचेंगे, यहां वो मसला आ जाता है। इसमें इसको कहते हैं कि जो है खरीदना भी हुआ है और साथ में एक कंडीशन भी है, और मुसलमानों के लिए जरूरी होता है कि जो कंडीशन खरीदने के वक्त में, बेचने के वक्त में हो, तो उसको फॉलो किया जाए, वो फॉलो करना जरूरी होता है। तो ये गहराई हर एक को नहीं पता होती है, वो तो बस नहीं हो तो जितना चाहे नफा ले सकते हैं, जाए ऐसे फतवे भी दे देते हैं, और ऐसे लोगों से पूछा मत कीजिए कभी भी, जिनको गहराई का पता नहीं होता, जिनके पास फिक्र नहीं है, उनको पता नहीं है कि जो है कि चीजें किस तरीके से हराम और हराम थोड़े थोड़े फर्क के साथ। ये सिर्फ किताब ही का नहीं, कोई भी चीज हो, जो याद रख लीजिएगा कि जिस पर आपको MRP लिखा हुआ रहता है, MRP से ज्यादा पर उसको बेचना जायज नहीं होता है, कम पर बेच सकते हो, क्योंकि उसमें यही है कंडीशन कि ज्यादा से ज्यादा, लेकिन आप चाहें तो इससे कम करके बेच सकते हैं, वो आपको हक है, लेकिन इससे ज्यादा करके नहीं बेच सकते, कि मेरे लिए जायज़ है, मैं चाहे जितना चाहूँगा नफा कमा सकता हूँ, शरीयत में इसकी इजाज़त है। जी हाँ, इजाज़त है, लेकिन यहाँ नहीं, यहाँ आपने खरीदा है इस कंडीशन के साथ कि आप इससे ज्यादा में उसको नहीं बेचेंगे, वो MRP का मतलब ये होता है। कंपनी ने जब MRP लगा दिया है तो उसका मतलब यही होता है। अब उसके बाद जो है एक और चीज़ आपको बताऊँ इसी से जुड़ी हुई, आज जो चीजें पैक होकर के बिकती है उसमें MRP के साथ एक और चीज होती है, एक्सपायरी डेट। वो अभी हुकूमत ने जरूरी कर दिया ना उसको कि वो लिखना जरूरी है एक्सपायरी डेट की, तो कब जो है वो मैन्युफैक्चर हुआ है और कितना कब वो जो है वो एक्सपायर हो जाएगा, वो लिखना जरूरी।
अब एक्सपायर हो जाए चीज तो फिर उसको बेचना जायज नहीं है, जायज नहीं है, याद रखिए। यहां मसला उसका आता है, दुकानदार का, कंपनी का नहीं आता। यहाँ जैसे एमआरपी से ज्यादा पे नहीं बेच सकता, यहां मसला जो है उसका आता है, ये रिटेलर का जो बेचता है रिटेल, यहां पर भी वो मसला आता है कि वो जो एक्सपायर हो जाएगा उसे नहीं बेच सकता, वो जायज नहीं है उसके। अगर बेच दिया है गलती से तो खरीदने वाले को हक है कि वो ले जाए और वापस कर दे उसको, हालांकि वो इससे ज्यादा भी कर सकता है। कंज्यूमर जो है नंबर होता है का, अगर वो उसको फोन करके इसके खिलाफ केस कर देना तो बहुत सख्त आदमी वो फंस जाएगा, इसलिए वो तो आप लेके जाएंगे तो फौरन जल्दी जल्दी वापस कर देगा। वो तो धोखा देते हैं उनको, जिनको ये सब चीजें पता नहीं होती है ना, तो बाज लोग तो जो है वैसे ले आके इस्तेमाल भी कर लिए, कुछ होता नहीं उनको, क्योंकि जब आपका ये जो है ना साइकोलॉजी जो इंसान की है ना उसके लिहाज से आपको कुछ पता नहीं था तो आप सब चीज इस्तेमाल करते हैं, कुछ कुछ फर्क नहीं पड़ता आपको, पता हो जाए तो फर्क पड़ता है। या अंदर का इम्यून सिस्टम जो था वो इतना मजबूत था कि थोड़ा बहुत जो उसके फर्क पड़ा जिस्म को उसने संभाल लिया, आपको कुछ हुआ नहीं। लेकिन ये जायज नहीं, हराम है, अगर किसी ने ऐसा किया है तो ये हराम है। हमने सुना है कि बाज ऐसी जगहों पर जहां पर बाटल तो नहीं लोगों को पेश किया जाता है, उसको निकाल करके पेश किया, जैसे कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, तो बड़ी जगह है शादी पार्टी वगैरह जहाँ ज्यादा जो है मिकदार में होता है तो उसमें से निकाल निकाल कर गिलास में लोगों को दिया जाता है। तो हमारे एक भाई ने बताया कि उनको सस्ते में मिलता है, अगर बिल्कुल एक्सपायर होने वाला है वो मिला है तो ठीक है, उस हद तक तो कोई बात नहीं, कहते हैं वो जो एक्सपायर वगैरह रहता है ना सब उसी में डाल देते। अब ये तो कहीं चेक करने, पीने वाले कहाँ चेक करेंगे उसको, वो कोई रहता नहीं है उनको उस तरह का। तो ये सब चीजें क्या है, धोखा दे देते दे आदमी, ये हराम है, याद रखिएगा ये हराम है। अगर पता चल जाए तो इसको फौरन वापस, बल्कि अगर उसके खिलाफ कार्रवाई हो जाए तो बड़ी सख्त कार्रवाई होगी, इस्लामी हुकूमत हो तो बड़ी सख्त कार्रवाई होगी। तो ये खरीदने और बेचने के ताल्लुक से जो गिश की बात थी ना, जो किसी जमाने में कहा जाता था कि नाप तौल में कमी, वो नाप तौल की कमी में ये सारी चीजें जो ये धोखा देने की है ना वो सब उसके अंदर आ गई, और ये सब की सब हराम है शरीयत के अंदर, ये जायज नहीं है किसी लिहाज से भी, धोखा नहीं देना। जमीन वगैरह की खरीदारी में भी ये होता है। आजकल जो इलेक्ट्रॉनिक चीज है, मैं असल वो बयान करना चाहता था, बीच में रुक गई चीज, यहाँ कुछ मसला आता है इलेक्ट्रॉनिक चीजों का भी। जैसे लैपटॉप है आपके पास पुराना है, गाड़ी है पुरानी है, बेचने गया, अब उसमें क्या खराबी है उसको पता रहता है, खरीदने वाले को तो फौरन इल्म नहीं हुआ क्या खराबी है। वो जो खराबी है वो फौरन जाहिर नहीं हो, वो कहीं घंटा 2 घंटा 4 घंटा इस्तेमाल करने के बाद वो कहीं वो पता चलता है वो कंप्यूटर में जो खराबी है, तब उस वक्त तो वो सामने आती। उसने कहा भाई बिल्कुल ठीक है, आप खुद जो है चला के देख लीजिए, गाड़ी की चाबी दे दीजिए, आप जो है चक्कर लगा के आ जाइए। अब ये तो नहीं होता ना कि 1 महीना 2 महीना 1 साल चलाने के बाद आप पैसा दीजिएगा, वो तो नहीं होता है। तो कुछ दिनों के बाद वो चीज़ जाहिर होती है, लेकिन बेचने वाले को पता है तो उसको बेचना जायज नहीं है जब तक कि उसकी खराबी जो है वो खरीदने वाले को ना पता दे। बेच दिए कैसे भी, चलो बहुत खुश हो गए बेच करके, वो जो लेने वाला है ना अब वो समझे उसको, तो वैसा नहीं है इस्लामी शरीयत में ये चीजें नहीं, ये सब गिश में आती है इस्लाम।
तो गिश की जितनी भी शक्लें हैं जो आज के इस दौर में ज्यादा हो गई और हर आदमी उसको पकड़ नहीं पा रहा है आज के इस दौर में, चीजें जो है इस तरह से लोगों ने गिश को इतना मुनज्जम कर दिया है और इतना उसको इलेक्ट्रॉनिक कर दिया है, कह लीजिए आज के दौर में इस तरह की शक्लें भी हो गई हैं कि उसको पकड़ना इतना आसान नहीं है लोगों के लिए। तो लेकिन शरीयत का हुक्म तो वही है कि गिश है तो हराम, लेकिन अगर हो गई है खरीदो फरोख्त तो और वो राजी हो गया, अपने पास रख लिया, छोड़ो अब उससे धोखा दिया अल्लाह ताला के यहाँ, अब उसका मुआमला होगा तो ठीक है, उसको इस्तेमाल कर सकता है, वो मसला नहीं होता। लेकिन शरीयत में ये हराम है, जायज नहीं है, ये बेचने वाले को इसका इल्म होना चाहिए। तो ये चंद बातें इससे जुड़ी हुई जो थी ना, मैंने पेश कर दिया आपको। अब आज का, जैसा कि हमने शुरू में आपको बताया था कि चूंकि रमजान से पहले का ये आखिरी दर्स था, अब रमजान में दर्स ये नहीं रहेगा, ईद के बाद होगा, तो उसी लिहाज से आज का ये दर्स हमने एक आम जनरल टॉपिक पे रख दिया था, वो भी लेन देन के जो गिश का मौजू होता है उस पर रख दिया था। आप सवाल चाहे तो कर सकते हैं, आज मैंने आपको टाइम दिया है सवाल करने का। शेख, एक्सपायरी डेट का मतलब असल में वो ख़राब हो गई बोल के नहीं, पर उसके बाद ख़राब हो सकती है असल में, उसी लिए है। तो जी हाँ, अगर कोई बेचता है मालूम रखते हुए कि ये ख़राब तो नहीं हुई है, जैसे कि अब शहद पे देते हैं एक्सपायरी डेट पर, शहद वैसा ख़राब तो नहीं होती। आपको एक चीज बता दूं जी इसके बारे में, जनरल जो बात है वो बोल दे रहा हूँ आपको। हर वो चीज जो पैक है और उस पर एक्सपायरी डेट लिखे हुआ है, तो ये जान लीजिए कि उसमें वो केमिकल डाला हुआ, वो चीज जो है ना बिल्कुल पैक है फिर भी महफूज रहती है ना। वो महफूज कैसे रहती है, वरना वो बिल्कुल पैक चीज महफूज नहीं रहेगी, वो खराब हो जाएगी, याद रखिए। तो कैसे उसको महफूज रखते हैं, केमिकल डालते हैं, और उस केमिकल के अंदर ये बात है कि वो जब उस डेट तक वो केमिकल सही है उसका, वो बाद में वो उसमें खराबी आ जाएगी जो आपकी सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह हो सकता है। मेन वही होता है, मैंने आपसे कहा कि किसी को नुकसान नहीं किया, वो होता है, वो मसला नहीं है, और हो सकता है कि ना करे, उनके अपने जो है जिस्म के जो जो बॉडी का जो कमी, ये जो है ना क्या कहते हैं उसको, जो है अल्लाह तआला ने जो पूरा एक सिस्टम बनाया हुआ है, तो कभी जो डिफेंस सिस्टम है उसका इतना जो है पावरफुल था कि उससे जो खराबी आने वाली थी उसको डिफेंड कर लिया उसने, तो आपको कुछ उसका असर नहीं हुआ, लेकिन किसी जैद बकर अमर को हो सकता है। और जब हो सकता है और उसके लिए वो चीज़ मुतय्यन कर दी गई है, तो यहाँ एक्सपायरी डेट के साथ जो सामान आपने खरीदा है, आपसे मुराद क्या है, ये रिटेलर, उसके लिए जरूरी होता है कि उस डेट से पहले पहले ही उसे बेचे। यहाँ हम सिर्फ उसमें कोई नुकसान नहीं है तब भी उसके लिए वो जायज नहीं है, हराम है। जैसे मैंने अभी बताया था आपको एमआरपी का, वैसे ही सेम मसला ये क्यों है ऐसा कि जब आपने एक्सपायरी डेट के साथ उसे खरीदा है, तो इसका मतलब ये निकला कि आप उनके साथ इस अहद के साथ बंध गए हैं कि इससे पहले पहले आपको इसे बेचना, एक कंडीशन आ गई साथ, और उस जो कंडीशन के साथ हम कोई भी चीज कोई भी डील करते हैं, तो उस कंडीशन को पूरा करना हमारे लिए जरूरी होता है।
अब उसका हल वही है कि उसको वापस किया जाए कंपनी को। और कंपनी क्या करती है उसका वो रीमेक वगैरह जो चीजें होती हैं जो उस तरह की, वो अपना उनका मुआवजा है। ठीक है, जी शेख, जजाकल्लाह। और शेख, जैसे एमआरपी की आप बात कर रहे थे, तो जब जूस बेचते हैं तो वो बोलते हैं अच्छा 10 रुपए का है, तो 2 रुपए कोल्ड फ्रीजिंग चार्जेस या कूलिंग चार्जेस गलत फ्रिज है के वो। लिए। जी हाँ, वो भी गलत है। जब एमआरपी लिखा हुआ है तो वो जो एक्स्ट्रा आपसे पैसा लेते हैं गलत देते हैं, वो जायज नहीं है, उनके लिए सही नहीं है। हम बहुत सी चीजें ऐसे करते हैं, वो हमारा मामला है कि हम लोग जो है उसका ख्याल नहीं करते, वरना वो चीजें जो है सही माने में वो जायज। कंज्यूमर इसके में आप जाए ना इनको फंसा तो बहुत बुरी तरह से ये फंस जाएगी। मिसाल के तौर पे दूध पर जब भी खरीदते हैं तो अक्सर जो रिटेल की दुकान होते हैं वहां पे 2 रुपए ज्यादा रखे ही बेचते हैं। जी हाँ, वो आपको 2 रुपया ज्यादा ही देगा चाहे वो फ्रिज में रखा हो या ना। इसलिए ये कहना कि वो फ्रिज में रखने की वजह से हम दे रहे हैं, वैसा वो गलत कहता है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? जी सर, आपका जो आपने दूध लिया वो 3 दिन पहले का था, एक दूसरे शख्स ने लिया वो 1 दिन पहले का, लेकिन दोनों को सेम रेट पर ही देता है। अगर वो फ्रिज का रेट है तो फिर तो वो तो बदलना चाहिए ना उसके लिहाज से, तो वो फ्रिज का रेट नहीं होता है उसमें, यानी वो खर्चा जो आया फ्रिज का उसका उस पर उससे कोई दखल नहीं है, वो तो ऐसे ही कहते हैं बस। जब आप जान लेंगे कि हाँ ये एमआरपी से ज़्यादा बेचना जायज़ नहीं, तुम कैसे बेच रहे हो, जब आप ऐसी कोई चीज करेंगे तब वो जो है इस तरह की बातें पेश करते हैं, वो इसमें कोई ये नहीं है। ये सब बहुत कॉमन चीजें हैं जो ये पाई जाती है, ये जैसे ऑटो वाले हैं, हो सकता है कि उनमें से बहुत से लोगों को मसला ना मालूम हो। ऑटो वाला अगर आपसे मीटर से ज्यादा पैसा ले रहा है तो उसके लिए हराम है, आपने खुद दे दिया वो अलग मसला है। मैं ये बात कर रहा हूं कि जो मीटर से ज्यादा ले रहा है और लेते हैं, बोलते भी हैं कि 1.5 मीटर पर जाना है, तो नहीं तो इतना 2 मीटर पे नहीं जाने के तैयार होंगे, ये हराम है उनके लिए, याद रखिए शरीयत के लिहाज से। वो असल बात के लोग उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते हैं, वो अलग मसला है, लेकिन शरीयत का जो मसला है वो हराम। जब आपके लिए क्रेट मुतय्यन कर दिया गया है तो मुतय्यन करने के बाद आपको जो लाइसेंस मिला है वो उसी की कंडीशन पर मिला हुआ है, यानी गोया कि आपको ये रूल फॉलो करना ही करना है, आप नहीं कर रहे हैं हराम, जायज नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। शेख, गिश की कोई ऐसी सूरत है जिसमें असलन बे वाकई नहीं होता, ऐसी कोई सूरत है? असल में जहां बे वाके नहीं होता है फिर हम उसको गिश नहीं कहते, वो गिश तो खैर तमाम हराम चीजें उसमें कहीं ना कहीं आ जाता है, लेकिन फिर वो उस वक्त उसके लिए अलग से कोई ना कोई नाम होता है। जहां वो खरीदना बेचना ही हराम होता है, वो चीज ही जो है सही नहीं हुई, खरीदना बेचना ही सही नहीं हुआ, और इसलिए वो वापस हो करना पड़ता है उस वक्त, वो इस्तेमाल फिर नहीं करते, वापस करना जरूरी हो जाता है। तो वो जो शक्ल है ना, जहाँ इसको फसखे बय कहते हैं या कह लीजिए कैंसिल, वो जो है बय ही कैंसिल हो जाए, या वो हराम फासिद यानी बय फासिद वगैरह जो लफ्ज अरबी में इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें ये शक्ल नहीं आती है गिश वाली, इसीलिए इसका अलग से कोई नाम भी नहीं दिया मैंने। जो बकिया हदीसों में जो आता रहता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया, इससे मना किया, इससे मना किया, तो वहाँ वो चीज़ें आती है बय फासिद वगैरह का मसला वहाँ आता है, वो जो आगे चल करके आपके सामने वो आते रहे, लेकिन ये जनरल सिर्फ धोखा दिया है, खयानत की है, गिश किया है, झूठ बोला है,
खरीदने बेचने के टाइम में झूठ बोला है, कुछ इस तरह की चीजें की है, तो उसका उसको कयामत के दिन बहुत बुरा हाल होगा इसके वजह से। मैं अब आपको एक चीज बताता हूँ, आज के दौर में ये चीज भी पाई जाती है। जमीन खरीदा किसी से, आपने जाके रजिस्ट्री भी करा लिया, उसने जो बताया था कि इतनी जमीन है, अब हर कोई जो है नाप करके देखता भी नहीं, पेपर वर्क में वैसा ही था, उतनी जमीन थी, और रजिस्ट्री भी करा लिया नाम से। अभी जमीन के खरीदने बेचने में रजिस्ट्री का बड़ा मसला है, अब वो रजिस्ट्री का पैसा लगता हो गया, हो नाम से ट्रांसफर हो गया। अब इसको अगर उसने जो है, अब बात भी आपने नाप के देखा तो जमीन कम है, आप वापस कर सकते हैं क्या उसे? नहीं कर सकते, यहाँ वो शक्ल नहीं होती है। अब ये जबकि ये बिल्कुल ये है इस्लामी तरीका है कि आप उसको वापस करें, या तो वो आपको पैसा होता वापस करे जो कम है उसके लिहाज से, या तो फिर आप कहें नहीं भाई मैं इसको नहीं लेता, आप लो अपना मेरा पैसा दो, उसको हक है ये कहने का। किन किन हालात में उसको इसे वापस करने का हक होता है, वो चीजें भी आगे चल करके आपको आएंगी, तो यहाँ उसको हक है वो वापस करने का, मैं बताना चाह रहा हूँ आप, लेकिन नहीं कर सकता यहाँ के कानून के लिहाज से, क्योंकि अब उसके नाम से ट्रांसफर, जिसका उसने पैसा खर्च किया है। अब इसके सामने क्या बचा है, अब ऑप्शन क्या बचा है, जब वो उतनी जमीन कम है तो उतना पैसा ये उसको दे, अगर कहीं किसी मुफ्ती के पास जाएगा ना, वो उसको सही मुफ्ती होगा तो यही कहेगा उससे कि भाई अभी इन हालात में तो आपको पैसा उतना उसको देना पड़ेगा, रेट आपका फाइनल था, स्क्वायर फीट के लिहाज से इतना है, तो जितना स्क्वायर फीट है उतना ही आप दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं दे सकते, आप वापस कीजिए। नहीं मैं नहीं करता, मैंने बेच दिया जो है वो। कभी ऐसा भी हो सकता है कि गलती उसकी ना हो, मेरे सामने ये सवाल भी एक मरतबा आया था, इसलिए बात तो आपको वो भी क्लियर कर दे रहा हूँ कि वो जो बेचने वाला था उसकी जमीन तो उतनी ही थी, क्योंकि कागज में भी उतनी ही है, और वो कागज देख कर ही खरीदने वाले ने खरीदा कि जमीन इतनी है, लेकिन वो दोनों तरफ से जो पड़ोसी थे उन्होंने अपना घर बनाते हुए थोड़ा सा जो है इनके जमीन का हिस्सा अपने साथ मिला के बना लिया। उस टाइम पर कोई जरूरी नहीं होता है कि इनका कोई आदमी वहां खड़ा होकर के देखता रहे, जब नहीं रहते हैं तो ऐसा होता है, तो करते हैं, मैं ये जानता हूं बहुत अच्छी तरह से। तो अब उसकी तरफ से भी ऐसा कुछ नहीं था, यानी खुद जानबूझ करके भी उसने ऐसा नहीं किया है, ये दोनों तरफ के जो पड़ोसी थे, पेपर वर्क भी सही है सब कुछ है, उनकी तरफ से कुछ इस तरह का मसला हुआ। तब अब जब मालूम हो गया तो जितना भी ज्यादा है यानी कम हो गई जमीन, उतना पैसा उसको वापस करना जरूरी है। हाँ रजिस्ट्री हो गई है, वापस तो वो नहीं कर सकता, जमीन नहीं हो पाएगा वो, क्योंकि तो फिर वो उसके नाम से, उसके नाम पे फिर ट्रांसफर करने में फिर अलग से हुकूमत को पैसा देना, वो भी अच्छी खासी रकम होती है, तो अब वही शक्ल है कि उतना पैसा इसको वापस करना पड़ेगा। अब जो पड़ोसियों ने किया, जो किया उसके साथ किया ना, इसने जो बेचा है वो इस करके कि इतने स्क्वायर फीट है उस नाम से बेचा है, जबकि उतने स्क्वायर फीट नहीं है, तो वापस करना पड़ेगा। अब यहाँ पर हम सिर्फ यही कहेंगे इस वक्त कि उतनी जगह जो है उसको वापस करनी पड़ेगी, यानी वो पैसा उतने का वापस करना पड़ेगा। जी कभी उल्टा भी हो सकता है, हाँ जी आपसे पूछ रहा हूँ, कोई सवाल कर रहे थे ना, जी उल्टा हो गया यानी जितनी स्क्वायर फीट उसने खरीदी थी ना उससे ज्यादा निकल गया नाप जी करके देखा, कभी ऐसा भी हो सकता है? हो सकता है लेकिन हाँ ऐसा भी बहुत है, कम ऐसा चांस। जो है हमारे सामने ऐसा भी आया हुआ कि जमीन जितनी वो खरीदा है, जब वो घर जो है तोड़ करके उसको बनाना था पूरे तरीके से, असल में घर लिया था, तो उसके बाद देख रहा है तो उससे ज्यादा है जमीन,
जितने स्क्वायर फीट वो रजिस्ट्री है ना उससे ज्यादा है। तो ऐसा भी किए हैं लोग पहले कि जमीन ज्यादा है लेकिन और चूंकि रजिस्ट्री में स्क्वायर फीट का होता है तो कुछ कम दिखाया उसमें। तो इस तरह की भी चीजें होती है, कहने का मतलब जैसे रेट कम दिखाते हैं तो कभी ये भी कम दिखा सकते हैं। जब अपने ही पास हो तो उतना मसला नहीं रहता है रजिस्ट्री कराया, लेकिन जब दूसरे को बेच रहे हैं वो पेपर के लिहाज से ही ना खरीदता है, पेपर के लिहाज से उसने खरीदा है लेकिन जो जमीन है वो ज्यादा है। तो अब यहाँ अमानतदारी का तकाजा है कि उसको जाकर के कहे कि भाई आपकी जमीन ज्यादा है। उसमें और भी बहुत से मसाइल है, मैं वो नहीं जाना चाहता, लेकिन अमानतदारी का तकाजा तो यही है। बहरहाल ये और कोई सवाल? अगर हज को जाए और फिर सब हो गया और वापस आए और फिर हज कमेटी वाले बोले अब रेट बढ़ गया है करेंसी का और पैसे बढ़ना है, तो वैसा करना पड़ता है शे? नहीं, बिल्कुल बहुत धोखा, धोखा बहुत देते हैं। जब रेट कम हो जाए करेंसी का तो क्या वापस करते हैं? मुझे मालूम नहीं थे। नहीं करते हैं। वो सब ये देखिए जो है ना, जो इंतजामात करते हैं, जो ये चीजें हैं फ्लाइट वगैरह का, जो आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा जो है वो खुद भी जितना लोग देते हैं ना पैसा, वो खामखा सब्सिडी और ये पता नहीं क्या क्या नाम देते थे उसका, वो सब्सिडी क्या, बल्कि पहला जो है पूरा जो खर्च होना चाहिए वही जो है नहीं मिलता था। जितना पैसा देते हैं ना जाने वाले आज वाले, इतनी सहूलत नहीं मिलती है। जी वो बड़ा लेकिन अलग मसला है, तो हमने जा चुके, उसका खरीदने बेचने से ताल्लुक नहीं है। ठीक है, और रेट वगैरह का तो ये करेंसी का सबको पता ही रहता है। मैं समझता हूँ कि सब अचानक तो बहुत ज्यादा बढ़ गया या घट गया तो फर्क पड़ सकता है, तो मामूली इसमें तो कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। क्योंकि ये हुआ था हमारे साथ इसलिए बस आपके मालूम साथ करना भी हुआ है चाहता। क्या ये? अच्छा, जी ये तो बीच के जो लोग हैं ना बहुत उसमें, बहरहाल उसको आपका कुछ कह नहीं सकते हम, छोड़िए जाने दीजिए उसको, वो लोग करते रहते हैं कुछ ना कुछ जो है उसको। जी साहब, बस करें, उनके बाद मिलेंगे इंशाल्लाह।